फ्रेंड्स, कैसी भी खांसी हो जड़ से करे ख़त्म। अगर आप खांसते खांसते परेशान हैं तो ये 3 प्रयोग आजमाएं। पहला, गर्म पानी का प्रयोग। जितना हो सके गर्म पानी पिएं, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। और दूसरा, काली मिर्च और शहद का प्रयोग। काली मिर्च और शहद के मिश्रण से भी सूखी खांसी होती है दूर। 4-5 काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर खा लें। हफ्ते में रोज़ाना ऐसा करें, कुछ दिन में आराम मिलेगा। मसाले वाली चाय। इस चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन करें। इन तीनों तत्वों से आराम मिलेगा। ये टेस्टेड फार्मूला है दोस्तों, ज़रूर आजमाएं, एक बार प्रयोग करें। थैंक यू फ्रेंड्स, और ऐसे ही चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़। लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।